Hello everyone. So this is the basically continuation series of Java. Programming we have done, okay, the looping digit extraction is the current topic in the programming session we are doing. But I just want to discuss some more topics. They are very important in the section A. Okay. Operator, precedence, and operator associativity. Okay. Number four, string concatenation. I will tell you what about this topic. Identifier literals, what are the rules of identifiers? Defining, what are the rules of defining the identifier? Okay. And the number fifth is conditional operators. Number six, I want to discuss how to write the math expression in Java expression. Understand? Now, seven. Actually, students are joining. Some students join late. So that's why I am just writing for today's topic. How to write the math expression in the Java expression. Okay. And expression evaluation. I will try to maintain the sequence. But if the sequence is changing, then no problem. You don't worry about that. Maybe ke first ke baad hum third discuss kar lein ya fourth discuss kar lein, you don't worry about that. Theek hai? I will try to cover all the points. Okay. Identifiers. Okay. So first of all, I just want to discuss what is identifiers. As the name suggested, identifier basically is used to identify something. Identifier means is used to provide the name. Provide the name. Jaise ke maan lijiye ki hamari family mein कोई बेटा या कोई बेटी की बर्थ होती है तो फ्यूचर में वो किस नाम से पहचाना जाएगा लाइक राज राम ऋतु सुनील रवि अमिताभ ठीक है दैट्स अ नेम तो नेम इज बेसिकली वी प्रोवाइड द नेम टू अ बर्थ चाइल्ड फॉर आइडेंटिफिकेशन पर्पस एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट The name should be always meaningful. अगर नाम meaningful नहीं होगा तो बाद में उसको problem होगी. And the name should not be very lengthy. So there are some naming conventions and rules and regulation for providing the name to a particular person. ठीक उसी तरह से identifier का मतलब होता है it's a way to give or assign the name to a variable class name किसी class का नाम देना है या किसी variable का name देना है या फिर हमें suppose किसी function का name देना it is a way to give or assign the name to a variable class name or a function name ताकि उसको हम easily convenient way में call कर सके okay Understand? Suppose हमारी फैमिली में कोई बर्थ हुआ किसी बेटा या बेटी ठीक है तो हमने उसका नाम ब्लैक रख दिया या रेड रख दिया ठीक है या प्रो रख दिया तो इट विल बी अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड टू कॉल दैट नेम ओके सो देयर आर सर्टेन रूल्स एंड रेगुलेशन फॉर प्रोवाइडिंग अ नेम टू अ वेरिएबल क्लास नेम और अ फंक्शन नेम तो रूल नंबर वन इट कैन नॉट बी start it can contain one second it can contain alphabet
small a to small z or capital A to capital Z or digit from 0 to 9, ठीक है. और if we talk about the special character, तो what a special character we can use? What a special character we can use? Do you remember that we have already discussed? I just want to ask my old student. उन students से मैं पूछ रहा हूँ जो कि मेरी classes को कर रहे हैं या करते हैं कि अगर हम इसे तो क्या हो सकता है. Do you have any idea about that? Someone is writing underscore and dollar sign underscore and dollar. ये हो सकता है. The rule number two, it cannot start with the digit. डिजिट से स्टार्ट नहीं हो सकता, बट मिडिल और इन लास्ट द डिजिट कैन बी देयर. इन द मिडिल और इन द लास्ट द डिजिट कैन बी देयर. नंबर थर्ड, अगर हम थर्ड बात करें, ठीक है, इट कैन बी ऑफ एनी लेंथ, किसी भी लेंथ का हो सकता है. थर्ड रूल. अगर हम फोर्थ रूल की बात करें, इट कैन नॉट बी अ कीवर्ड, किसी भी कीवर्ड से हम किसी वेरिएबल का नाम रख सकते हैं. इट कांट बी अ कीवर्ड. व्हाट आर द कीवर्ड्स? देयर आर सो मेनी कीवर्ड्स, यू आर ऑलरेडी अवेयर. देयर आर 53 अराउंड कीवर्ड्स, लाइक इफ, इफ, व्हाइल, पब्लिक, फॉर, आईएनटी, बुलियन, लॉन्ग, ओके, एल्स, दीज आर ऑल द कीवर्ड्स. इट कैन नॉट बी अ कीवर्ड. जावा इज अ केस सेंसिटिव लैंग्वेज, इज अ केस सेंसिटिव लैंग्वेज. सो अपर केस एंड लोअर केस लेटर्स ट्रीटेड differently. Okay, what I'm trying to say, अगर आपने किसी variable को small letter से define कर रखा है, तो बाद में later on आप उसे capital से use नहीं कर सकते. Very important session. int n is equal to 10. Now here you have assigned a small letter n is equal to 10. And suppose you are trying to print system.out.println capital N. Not possible. Because Java is a case sensitive language, so upper case and lower case letters treated differently. Hope you understand. Now I'm just writing the few examples. Static is also an underscore, dollar underscore, right? Good. Very good, Avni. Okay. Now, up here, I am just writing the few. Examples, you have to tell me whether they are valid or invalid. State, a small exercise, state whether the identifiers are valid or invalid. Give proper reason. Number one, ठीक है, dollar, okay. Dollar. Number two, underscore. How? आराम से. अभी नहीं. रुक जाओ. अभी मैं पूरे लिख लूँ. If number four for number five eight task number six. ठीक है, टास्क 9, नंबर 9, एबीसीडी 1 2 3 4, एबीसीडी नंबर 10, सब बताना है आपको. राइट डैश रॉन्ग. राइट
right twelve sum of number 13 This is also a name. This is also a name. Now, I think it's enough. Now, we start from the number one. Is it valid or invalid? आपको बताना है कि ये valid है या invalid है. Someone is typing, I understand. Sir, not valid because it is starting with the dollar sign and it should be start with the alphabet. मैंने कहा, ठीक है, मैंने आपसे कहा, ठीक है? मैंने आपसे एक बात बताई ठीक है देखिए हमने बोला कि इट कैन कंटेन द अल्फाबेट्स इट कैन नॉट स्टार्ट विद द डिजिट सिर्फ रूल में यह है कि डिजिट से स्टार्ट नहीं हो सकता बाकी आप डॉलर और अंडरस्कोर से स्टार्ट कर सकते हैं नो प्रॉब्लम ठीक है सिर्फ डिजिट के लिए रोका गया है डिजिट से स्टार्ट नहीं होगा आइदर यू कैन स्टार्ट फ्रॉम कैपिटल लेटर कैपिटल ए स्मॉल ए ठीक है वेट वेट सर हमें आपकी बात पे विश्वास नहीं आई डोंट बिलीव यू वन सेकेंड वी हैव जस्ट आई वॉन्ट टू क्रिएट अ क्लास ठीक है चेक चेक इज ऑलरेडी देयर आई थिंक वन क्लास इज क्रिएटेड चेकिंग जस्ट गिव मी वन मिनट प्लीज Public static void main string args Are you looking anything on the screen? किसी भी वेरिएबल का नाम आप डॉलर से स्टार्ट कर सकते हैं नो प्रॉब्लम बट द वेरिएबल नेम कैन नॉट बी स्टार्टेड विद द डिजिट डिजिट से स्टार्ट नहीं हो सकता हैप्पीली यू कैन प्रिंट द वैल्यू प्लस वन सेकेंड प्लीज आज का लेक्चर थोड़ा लेंथी जाएगा सो मेंटली प्रिपेयर प्लीज एंड इफ एनीबडी वॉन्ट टू लीव In between, so he or she can. Okay, I will upload the lecture. Okay, don't worry. ठीक है? The value is 200. Mean the dollar starting character is accepting in the identifier. Can you please reply? और अगर आप end से हटा दें कोई problem नहीं, no problem. But यहां से भी आपको end से हटाना होगा, no problem. Understand? बट अगर आप किसी डिजिट से स्टार्ट कर देते हैं लाइक 9 हेलो देन जावा विल गेट इन एंगर पोजीशन नो नॉट अ स्टेटमेंट आप डिजिट से स्टार्ट नहीं कर सकते इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू कैन यू प्लीज रिस्पॉन्ड कैन यू प्लीज रिस्पॉन्ड सो माय फर्स्ट इट इज करेक्ट नो प्रॉब्लम व्हाट अबाउट दिस It is correct or wrong? Similarly, if we can start from the dollar sign, then correct. We can start from the underscore also. Correct. It is correct. So correct. कहीं पर आपको अगर clarification की जरूरत हो, तो please ask to me. We have a complete Java setup. तो हम साथ में आपको clarification देंगे. What about this small if? Is it right? It is not valid. It is not. It is not correct or it is wrong. Why? Because it's a keyword. Keyword. किसी भी identifier का नाम keyword के साथ नहीं हो सकता. अब keyword का मतलब any kind of keyword, कुछ भी आ जाए. What about this? Sir, it is valid.
it is valid or invalid? Because it's in capital letters, it is valid. For is a keyword, we agree. We agree, we understand for is a keyword. But a small for is a keyword. हमारी ये जो नई टीम है, ठीक है, this team is also very expert. The small for is a keyword. Capital for is not a keyword. So it is absolutely valid. Understand? किसी भी पॉइंट पर अगर आपको प्रॉब्लम हो, what about this? It is invalid. Why? Because cannot start with digit. Clear? What about this? Valid or invalid? Valid. It is valid. क्योंकि digit आ रही है, but in last आ रही है. तो हम बीच में भी digit को store कर सकते हैं, last में भी digit को store कर सकते हैं, but the condition is that we cannot start with the digit. It is valid. What about this? Capital A to Z, small A to Z, and digits are applicable. Valid. Valid. What about right, wrong? What invalid. About? Because it has dash in between. Yeah, it is dash. So dash हमें allowed नहीं है. Sirf allowed characters क्या हैं? Dollar and underscore. अंडरस्कोर और डैश में डिफरेंस ये होता है कि अंडरस्कोर थोड़ा नीचे की तरफ आता है, डैश बीच में आता है. हाँ, अगर आप ऐसा कर देते तो ये वैलिड हो जाता, लेकिन ऐसा है इसलिए इनवैलिड. व्हाट अबाउट दिस? इट इज वैलिड, है ना? राइट 1 2 4. व्हाट अबाउट दिस? इट इज Just 1 minute, actually one student, I could not. So this name is already acceptable. इतने बड़े नाम को भी हम use कर सकते हैं. Usage के लिए stop रोका नहीं गया है, but ये कहा गया है कि it is not recommended from the side of Java. Java की side से ये recommended नहीं. Understand? Now my first thing is completed. Now after that, the second point I am going to start is the literal. Literal. Okay? Now what are the literals? This is the theoretical. Okay? Any constant value which can be assigned to a variable is called a literal. कोई भी ऐसी constant value जो हम किसी variable में assign करते हैं, उसे कहा जाता है literal. उसे कहा जाता है constant. Constant का मतलब होता है the value which is fixed and cannot be changed. एक ऐसी वैल्यू जो हमेशा फिक्स हो, दैट कैन नॉट बी चेंज. वन सेकंड, आई जस्ट वांट टू टेल यू, हम लोग लिटरल में इंटर कर गए हैं. हमने यहां पर कुछ टॉपिक्स अभी हम क्लास ओवर होने के बाद तुमको बताएंगे. ठीक है, हम तुमको बताएंगे कि क्या हमने डिस्कस किया था. ठीक है, थोड़ा सा तुम्हारा छूटा है, ज्यादा नहीं. ठीक है, डोंट वरी, आई विल एक्सप्लेन यू. वो पॉइंट्स हमने कहां लिखे थे कि क्या क्या टॉपिक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं. आइडेंटिफायर, इट कैन कंटेन पोजिशंस. जस्ट वन सेकेंड प्लीज, नीचे चले गए क्या? ये आ गए. सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट इज लिटरल. LITERAL. लिटरल. लिटरल का मतलब होता है कॉन्स्टेंट. अब देखो यहां पर देखो ध्यान से, हम लोग लिटरल डिस्कस करने जा रहे हैं. तो लिटरल का मतलब होता है कॉन्स्टेंट. सो आईएनटी एक्स इज इक्वल टू 4. अब ये जो 4 है ना, 4 ये है हमारा कॉन्स्टेंट. और लिटरल का मतलब होता है कॉन्स्टेंट, तो दैट मीन्स इट इज अ कॉन्स्टेंट लिटरल. इट इज अ कॉन्स्टेंट और लिटरल. अब ये 4 मेरे लिए भी 4 है, तुम्हारे लिए भी 4 है, और किसी भी पर्सन के लिए अगर हम बात करें तो इट्स अ 4. इट कैन नॉट बी, ये मेरे लिए 4 है तो इट कैन नॉट बी 6 फॉर यू, इट कैन नॉट बी 7 फॉर माय ब्रदर. इट विल बी ऑलवेज 4 फॉर एवरीबॉडी, फॉर एवरी ह्यूमन बीइंग. अंडरस्टैंड? तो इसका मतलब होता है, यह है लिटरल. अब लिटरल की कुछ डेफिनेशंस हैं. ठीक है,
Literal in the Java are a sequence of characters, letters, digits or other characters that represent the constant value to be stored in a variable. Ab dekho, x is a variable, 124 is a literal and int is a data type. यहां पर अगर हम लिटरल की बात करें तो 124 है. अब ये डिजिट भी हो सकती हैं, फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यूज भी हो सकती हैं, कैरेक्टर्स भी हो सकते हैं और स्ट्रिंग भी हो सकती है. इसीलिए लिटरल को कुछ 6 मेजर टाइप्स में कैटेगराइज किया गया है. नंबर वन, थोड़ा थ्योरिटिकल और थोड़ा जल्दी जल्दी हम लोग थ्योरिटिकल कवर कर लेंगे. ये शीट हम आपको देंगे पढ़ने के लिए. इंटीजर लिटरल सबसे पहले, उसके बाद फ्लोटिंग पॉइंट लिटरल, इसी में आपका डबल और फ्लोट दोनों आ जाएगा, कैरेक्टर लिटरल, स्ट्रिंग लिटरल, बूलियन लिटरल और नल लिटरल. ये 6 तरह के लिटरल्स होते हैं. अभी जो असाइनमेंट मेरे पास आया है किसी कॉलेज का, तो उसमें लिटरल पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं, अभी हम लोग करेंगे. अब देखो, अगर हम बात करते हैं व्हाट आर द इंटीजर लिटरल्स, थोड़ा सा हम इसको एक्सपैंड कर दें अगर समझ में ना आ रहा हो, अगर ये विजिबल ना हो तो हम थोड़ा सा इसको एक्सपैंड कर लें. ओके, नाउ आई थिंक दैट इट्स बेटर. इंटीजर लिटरल्स आर द होल नंबर, डब्ल्यू एच ओ एल ई, होल. वन मिनट प्लीज. होल नंबर विदाउट एनी फ्रैक्शनल पार्ट. बहुत इजी लैंग्वेज में मैंने नोट्स बनाए. इंटीजर लिटरल उसको कहते हैं जो कि एक होल नंबर हो जिसमें फ्रैक्शनल पार्ट इंक्लूडेड ना हो. एन इंटीजर कॉन्स्टेंट मस्ट हैव वन मिनट प्लीज. नाउ जस्ट वन मिनट, लेट मी सेट द स्क्रीन. अब ठीक है, गिव मी वन मिनट. ओके, एन इंटीजर कॉन्स्टेंट मस्ट हैव द एटलीस्ट वन डिजिट विदाउट एनी डेसिमल पॉइंट. कई कॉलेजेस ऐसे हैं जहां पर पूछा जाता है व्हाट इज इंटीजर लिटरल्स, तो इंटीजर लिटरल उसको कहते हैं जिसमें एटलीस्ट एक डिजिट हो, एक डिजिट होनी चाहिए. विदाउट एनी डिजिट इट कैन नॉट बी अ लिटरल. ओके, अब अगर हम बात करें तो सबसे पहले जावा अलाउज द 3 टाइप्स ऑफ लिटरल. सबसे पहले होता है डेसिमल. डेसिमल का मतलब होता है 0 to 9. 0 से 9 तक जो टोटल नंबर ऑफ डिजिट है इनको डेसिमल कहा जाता है. तो पहला है हमारा डेसिमल. अगर हम ऑक्टल की बात करें तो ऑक्टल इज कंसिस्टिंग द 8 डिजिट फ्रॉम 0 to 7. अब एक यहां पर बहुत बड़ा इश्यू है. इश्यू यह है कि जहां पर आपकी समझ में ना आए प्लीज मुझे बताइएगा. अगर हम 6 की बात कर लें, लेट मी चेंज द पेन, 6 की बात कर लें, तो 6 हमारा जो है वो डेसिमल की कैटेगरी में भी आ रहा है और ऑक्टल की कैटेगरी में भी आ रहा है. मतलब अगर हम कैटेगराइज करें नंबर्स को तो एक कैटेगरी होती है डेसिमल जिसमें 0 to 9 डिजिट्स कंसिडर होती हैं, एक होती है ऑक्टल जिसमें 0 to 7 होती हैं. तो 6 हमारा डेसिमल की कैटेगरी में भी है और ऑक्टल की कैटेगरी में भी है. तो हम ऑक्टल को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? अगर किसी नंबर से पहले 0 लिखा है प्रीफिक्स में, अगर 0 से कोई नंबर स्टार्ट हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि वो ऑक्टल है. और अगर विदाउट 0 प्रीफिक्सिंग स्टार्ट कर रहे हैं हम तो इसका मतलब ये है कि वो डेसिमल है. अच्छा, इस चीज को थोड़ा सा और क्लियर कर लें. थोड़ा सा हमने बताया कि जो ऑक्टल डिजिट्स होती हैं दैट कंटेन 0 to 7, क्लियर, और जितनी भी डेसिमल डिजिट्स होती हैं दैट कंटेन फ्रॉम 0 to 9 लिटरल की कैटेगरी में. देखिए, क्वेश्चन आपका पूछा गया है, अभी हम आपके क्वेश्चंस पे आते हैं. क्वेश्चन में अभी हम पूछा गया, अभी हम बस जस्ट एक मिनट में हम क्वेश्चंस पे आएंगे. ओके, तो अगर आप ऐसे लिखते हैं आई एन टी एन इज इक्वल टू 0 1 2 4 6, तो इसका मतलब है ये नंबर आपका ऑक्टल है बिकॉज इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 0. Any number starting from 0 will be considered as octal digits. ये octal है. और octal में आप 0 से 7 ही जा सकते हैं. अगर आप यहां 8 लिख देंगे then it will show an error, क्योंकि octal की category में 8 नहीं होता. अब अगर आप यहां पर ऐसे लिखते हैं x is equal to 1 2 3 4 5, now it's fine.
ये आपका डेसिमल है. कैन यू प्लीज टेल मी इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू और नॉट. सर कैन आई आस्क वन क्वेश्चन. यस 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 मुझे मालूम है. आई नो दैट इसीलिए हम यहां रुके हैं. ऑनलाइन का मतलब ये नहीं कि समवन इज स्पीकिंग लाइक ऑन अ स्टेज एंड अदर पर्सन इज लिसनिंग. प्लीज आस्क द क्वेरी. यस आस्क. सर int n is equal to 0 1 2 3 4 5 6 if we add 8 at the end will it become decimal or will it show an error. देखो यहां पर एक मिनट. जस्ट वन सेकेंड. आई अंडरस्टैंड योर क्वेरी. जस्ट वन मिनट. ये बहुत बड़ी लाइन है, इसको जरा सा हम हटा दें पहले. ठीक है, बहुत बड़ा वेरिएबल आज हमने ले लिया. एन इज इक्वल टू ठीक, नो प्रॉब्लम. एंड अगर हम यहां पर 9 ले लें. सी आर यू गेटिंग, ये अपने हिसाब से एरर को दे रहा है. क्या एरर दे रहा है? आप जीरो लगा रहे हैं स्टार्टिंग में. इसका मतलब है कि आप ऑक्टल नंबर कंसिडर करना चाहते हैं. जीरो लगने का मतलब है कि यू आर गोइंग टू स्टोर एन ऑक्टल नंबर. प्लीज रिस्पॉन्ड, योर रिस्पॉन्स इज वेरी इंपॉर्टेंट. जीरो का मतलब है कि आप ऑक्टल नंबर स्टोर करना चाहते हैं. बट ऑक्टल नंबर अगर आप स्टोर करना चाहते हैं तो यू मस्ट हैव द नॉलेज कि ऑक्टल नंबर मीन्स 0 to 7. यू कैन नॉट गो बियॉन्ड 7. अगर आप बियॉन्ड 7 चले गए तो इसका मतलब वो ऑक्टल नहीं है, फिर वो डेसिमल हो गया. और अगर वो डेसिमल हो गया तो यू कैन नॉट सपोज टू राइट द जीरो. अब ठीक है. क्यों अब ठीक है? Yes, sir. आई विल टेल यू 85% स्टूडेंट को नहीं मालूम होती ये बात. वट आई एम ट्राइंग टू डिस्कस, जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, नहीं जानते. यस सर. ठीक है. अर्नॉट डू यू अंडरस्टैंड? ओके. यस सर. बिकॉज आई एम जस्ट डिस्कसिंग योर असाइनमेंट. ओके वन मिनट. अब देखो तो यहां पर कह रहे हैं कि द ऑक्टल नंबर शुड बी प्रिफिक्स विद द जीरो. व्हाट डू यू मीन बाय द प्रिफिक्स? यू मस्ट बी नो दैट द प्रिफिक्स एंड सफिक्स तुमने इंग्लिश में पढ़ा होगा. प्रिफिक्स मतलब जो पहले लगे, सफिक्स मतलब जो बाद में लगे. वन मोर कैटेगरी इज देयर, हेक्साडेसिमल. हेक्साडेसिमल का मतलब होता है कि जहां पर हेक्साडेसिमल का मतलब होता है, आई वॉन्ट टू क्लियर दिस हेक्साडेसिमल का मतलब होता है इट कंटेन 16 डिजिट्स. अगर हमारा पेपर बहुत ज्यादा एक्सट्रीम लेवल पे टर्न होता है, टफ बनाया जाता है, तो यही सब पूछा जाता है. तो मैं कोई भी चीज आपके कोर्स में ड्रॉप नहीं करूंगा. 16 डिजिट का मतलब होता है 0 से लेकर 9 एज यूजुअल. 10 को हम रिप्रेजेंट करते हैं ए से, 11 को रिप्रेजेंट किया जाता है बी से. हेक्साडेसिमल में 10 नहीं लिखा जाता, हेक्साडेसिमल में 10 की जगह पर ए लिखा जाता. 12 को सी से, 13 को डी से, 14 को, बहुत ज्यादा डिटेल में हमें नहीं जाना है इसमें, 15 में एफ बस. तो अगर हम जीरो से शुरू कर रहे हैं तो 15 पर ही रुकना होगा. तो फ्रॉम 0 to 15 देयर आर टोटल 16 डिजिट. सर बट कैसे पहचानेंगे, हाउ टू आइडेंटिफाई? इसमें हम लोग प्रीफिक्स में 0x यूज करते हैं. देखो यहां पे लिखा हुआ है ये 0x, चाहे x कैपिटल हो
चाहे x स्मॉल हो, इसका मतलब है कि दैट वी आर डिस्कसिंग द हेक्साडेसिमल नंबर, दैट वी आर डिस्कसिंग द हेक्साडेसिमल नंबर. जीरो एक्स जस्ट वन सेकेंड. अंडरस्टैंड, कन्वर्ट नहीं किया है हमने इसलिए प्रिंट हो रहा है, बट दिस नंबर इज बिहेविंग लाइक अ हेक्सा नंबर. दिस नंबर इज बिहेविंग लाइक अ हेक्सा नंबर क्योंकि हमने स्टार्टिंग में जीरो एक्स लगा रखा है. तो जीरो एक्स लगाने के बाद जो भी नंबर हम लिखेंगे वो हेक्साडेसिमल की कैटेगरी में आएगा. अब हम नीचे आते हैं, फ्लोटिंग, फ्लोटिंग पॉइंट लिटरल. फ्लोटिंग पॉइंट लिटरल्स आर ऑल्सो कॉल्ड द रियल लिटरल. ओके, सो रियल लिटरल्स आर द नंबर हैविंग द फ्रैक्शनल पार्ट. अगर कुछ फ्रैक्शनल पार्ट्स हैं तो उनको इंटीजर लिटरल्स ना कह के हम लोग रियल लिटरल्स कहते हैं. दिस मे बी रिटन वन ऑफ द टू फॉर्म कॉल्ड द फ्रैक्शनल फॉर्म्स और द एक्सपोनेंट फॉर्म. इसको हम लोग फ्रैक्शनल फॉर्म में भी कह सकते हैं और एक्सपोनेंट फॉर्म में भी कह सकते हैं. जस्ट आई एम गिविंग यू वन मिनट, जरा सा इसको आप पढ़ लीजिए, इट इज इन द फ्रंट ऑफ यू. थोड़ा सा इसको पढ़ लीजिए, बस थोड़ा सा, ताकि आपको मेरे साथ साथ समझ में आ जाए. ठीक है, तो द फॉलोइंग आर द वैलिड रियल लिटरल्स. देखो, आपके रियल लिटरल्स जो हैं वो नेगेटिव में भी हो सकते हैं और पॉजिटिव में भी हो सकते हैं. लाइक 4.5 इज अ रियल लिटरल, 17.5 इज अ रियल लिटरल्स और फ्लोटिंग लिटरल्स, एंड -13.8 इज अ फ्लोटिंग लिटरल्स. ये कह रहे हैं कि इसको फ्रैक्शनल फॉर्म में भी लिखा जा सकता है और एक्सपोनेंट फॉर्म में भी लिखा जा सकता है. एक्सपोनेंट फॉर्म की हमने डिटेल्स यहां पे नहीं दी हैं, लेकिन अगर आप, मैं थोड़ा बता देता हूं आपको, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है. एक्सपोनेंट फॉर्म का मतलब ये होता है, इट कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स. अगर हम एक्सपोनेंट्स की बात करें, बस हमने 5% मैथमेटिक्स ले रहे हैं, आपने फ्रैक्शनल फॉर्म तो समझ लिया. फ्रैक्शनल फॉर्म का मतलब होता है 4.5, 17.8, -13.8, ये आपका फ्रैक्शनल पार्ट होता है. एक्सपोनेंट फॉर्म, इट कंसिस्ट ऑफ द टू पार्ट्स. इसमें दो चीजें होती, एक होता है मैंटिसा एंड एक्सपोनेंट. मैंटिसा एंड एक्सपोनेंट दो चीजों से मिलकर बनता है. ठीक है, ज्यादा डिटेल में नहीं, बस थोड़ा बहुत हम आपको बता दें कि अगर नंबर इस तरह से लिखा हुआ है 1, 5, 2, E, 0, 5, अगर ऐसे कुछ लिखा हुआ इस तरह से, तो इसको कहा जाता है दिस इज ऑल्सो अ फ्लोटिंग लिटरल बट इन द फॉर्म ऑफ एक्सपोनेंट. अक्सर आपने कहीं पर मैथ में लिखा देखा होगा 0.142E08. बहुत ही रेयरली पूछा जाता है, बहुत ही रेयरली, इसीलिए मैंने इसको यहां पे कंसिडर नहीं करा, बस एस नॉलेज, नॉलेज के लिए हम बता रहे हैं कि एक्सपोनेंट फॉर्म इसको कहते हैं. तो फ्रैक्शनल लिटरल्स एंड एक्सपोनेंट लिटरल्स, यू आर क्लियर वेरी मच. एनी प्रॉब्लम इन दैट? एनी प्रॉब्लम? इसको अगर इस तरह से कुछ आपसे पूछ लिया जाए एक नंबर में, व्हाट इज दिस, तो आपको कहना है कि दिस इज द फ्लोटिंग लिटरल इन द फॉर्म ऑफ एक्सपोनेंट. ओके, दैट्स इट.
अब आते हैं बुलियन लिटरल, इट्स वेरी इजी, बस अब आपका सारा मेजर पार्ट कवर हो गया। बुलियन लिटरल का मतलब होता है सम वैल्यूज विच इज इन द फॉर्म ऑफ ट्रू एंड फॉल्स। बुलियन लिटरल रिप्रेजेंट ओनली द टू वैल्यूज ट्रू और फॉल्स। अ बुलियन लिटरल इज ऑलवेज ऑफ टाइप ऑफ बुलियन, इट इज आइदर द बुलियन वैल्यू ट्रू और बुलियन वैल्यू फॉल्स, एग्जाम्पल एक्स इज इक्वल टू। अब से पूछा जाए कि वॉट इज ट्रू, आइडेंटिफाई द लिटरल्स ट्रू, तो आप इमीडिएटली कहेंगे इट्स अ बुलियन लिटरल, इट्स अ बुलियन लिटरल। कैरेक्टर लिटरल, अ कैरेक्टर लिटरल इज अ वन कैरेक्टर इनक्लोज्ड इन अ सिंगल कोट्स एज इन ए। सिंगल कोट्स के अंदर कुछ भी आ जाए, नॉट इवन अ अल्फाबेट, हम अल्फाबेट्स की बात नहीं कर रहे, कुछ भी आ जाए, एनी थिंग इज कमिंग इन अ सिंगल इन्वर्टेड कॉमास लाइक दैट। प्लीज अंडरस्टैंड, ये सब आपके कैरेक्टर लिटरल है, जरा सा भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है, पूरे मार्क्स के लिए हम खेल रहे हैं। ये सब आपके जो हैं वो कैरेक्टर लिटरल्स हैं। एनीथिंग इज कमिंग बिटवीन अ सिंगल इन्वर्टेड कॉमास विल बी ट्रीटेड एज कैरेक्टर लिटरल, नॉट नॉट अ अल्फाबेट। यस प्लीज टेल मी सर, इवन इफ अ वर्ड इज कमिंग इन बिटवीन सिंगल इन्वर्टेड कॉमा देन आल्सो इट इज अ कैरेक्टर, सिंगल कैरेक्टर ना, सिंगल कैरेक्टर, अगर सिंगल कोट्स की बात करें तो आप वर्ड स्टोर नहीं कर सकते, सिंगल इन्वर्टेड कॉमास ओपन एंड सिंगल इन्वर्टेड कॉमास क्लोज का मतलब है कि इसके बीच में सिर्फ एक कैरेक्टर ही आ सकता है। वन सेकेंड, यू हैव आस्क्ड अ गुड क्वेश्चन, जस्ट वन मिनट, सी चेकिंग, आई जस्ट वॉन्ट टू रिमूव ऑल दिस। कैर, यहां पर हमने लिखा कैर, एक्स इज इक्वल टू, इट इज वैलिड और इनवैलिड, इट्स एब्सोल्युटली वैलिड, एब्सोल्युटली वैलिड। अब हम चाहें कि यहां पर हेलो स्टोर कर दें, इट्स एब्सोल्युटली इनवैलिड। क्यों इनवैलिड है? क्योंकि कैर का मतलब होता है ओनली अ सिंगल कैरेक्टर, ओनली अ सिंगल कैरेक्टर, देन विद इन सिंगल इन्वर्टेड कॉमास यू कैन ओनली स्टोर अ सिंगल कैरेक्टर। अगर आपको डबल, आपको वर्ड स्टोर करना है या सेंटेंस स्टोर करना है तो उसके लिए एक नेक्स्ट लेवल कैटेगरी है, दैट इज कॉल्ड द स्ट्रिंग लिटरल। नाउ इट्स एब्सोल्युटली फाइन, इसको आप एच कर लीजिए और इसको आप हेलो कर लीजिए, नाउ देयर इज नो प्रॉब्लम। डू यू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन कैरेक्टर एंड वर्ड और अ स्ट्रिंग? क्लियर? यस सर, जस्ट वन सेकेंड, Someone is asking the question, string for a word. Yes, yes. इस word के लिए हमको string लेना पड़े। Yes, sir, in calculator it shows. Yes. Yes, sir, in calculator it shows. Good. Very good. Students are replying means they are understanding. Okay, just one second. Let me come back. I have already told you today lecture. String literal. अब देखो, ध्यान से पढ़ो my definition. Any sequence of character मतलब जितना चाहें आप उतना स्टोर कर दीजिए, विद इन डबल कोट्स इज ट्रीटेड एज स्ट्रिंग, मल्टीपल कैरेक्टर कॉन्स्टेंट्स आर ट्रीटेड एज स्ट्रिंग लेटर, यानी एक्स इज इक्वल टू इंडिया। नाउ व्हाट आर द एग्जांपल, जस्ट वन मिनट, आई एम जस्ट कॉपिंग दिस। अब देखो स्ट्रिंग लिटरल के क्या क्या एग्जांपल्स हैं, स्ट्रिंग पूरा एक चैप्टर है। अब देखो पेस्ट करा, एक्स इज इक्वल टू Hello, how are you? It is also a string literal. Yes, we all are fine. No problem. X is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. This is also a string literal. X is equal to, 1 minute. X is equal to plus minus slash at the rate, confuse करने के लिए ऐसे दे दिया जा सकता है तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। This is also what a string literal. This is also what, my dear student, it's a string literal.
Just 1 minute, please. ये तो हो जाएंगे, डोंट वरी. ओके, सी, सो दिस इज ऑल अबाउट ए स्ट्रिंग लिटरल, अंडरस्टैंड. नाउ व्हाट अबाउट द लास्ट कैटेगरी, नल. नल का यूज जनरली हम लोग कब करते हैं? ऑब्जेक्ट, जैसे कोई ऑब्जेक्ट है, हमने ऑब्जेक्ट को क्रिएट किया. इसका नल कैन बी असाइन टू एनी वेरिएबल ऑफ अ रेफरेंस टाइप टू इंडिकेट दैट द वेरिएबल डज नॉट रेफर टू एनी ऑब्जेक्ट और एरे. ओके, जैसे मान लो, मैं बता देता हूं इसका यूज अभी समझ में नहीं आएगा क्योंकि ये थोड़ा आगे की चीजों से कनेक्टेड है, लेकिन इस स्टेज पर हम जितना एक्सप्लेन कर सकते हैं उतना मैं बताऊंगा. जस्ट वन मिनट. सपोज अ क्लास नेम इज एबीसी, ये क्लास है. आपने थ्योरिटिकल पढ़ा होगा कि जब हम क्लास होता है एक ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्जेक्ट इज द रियल एंटिटी ऑफ अ क्लास, ऐसा थ्योरी में पढ़ा होगा. जैसे ह्यूमन बींग, ह्यूमन बींग इज अ क्लास. हम आप जो उसका रियल इंप्लीमेंटेशन है वो ऑब्जेक्ट्स है. एनिमल इज अ क्लास, बर्ड, लॉइन, टाइगर, रैट, ये सब उसके ऑब्जेक्ट्स हैं. तो ऑब्जेक्ट क्रिएट कैसे होता है? एबीसी ओबीजे इज इक्वल टू न्यू एबीसी. अगर नहीं समझ में आ रहा कोई प्रॉब्लम नहीं, ये वाला पार्ट, दिस इज ऑब्जेक्ट क्रिएशन. इसका मतलब यह है कि ओबीजे इज द ऑब्जेक्ट ऑफ द एबीसी क्लास. ओबीजे इज द ऑब्जेक्ट ऑफ एबीसी क्लास. जैसे कि अभी आपने स्कैनर का ऑब्जेक्ट बनाया था ओबी, अभी आपके समझ में आ जाएगा. स्कैनर ओबी इज इक्वल टू न्यू स्कैनर सिस्टम डॉट इन. इसका मतलब है कि आप ओबी से नॉक यू कैन एक्सेस एनी फंक्शन ऑफ द स्कैनर क्लास. चाहिए यस और नो? मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था कि आपने एडमिशन किसी कॉलेज में ले लिया एंड यू आर गेटिंग आईडी कार्ड. अब इस आईडी कार्ड की हेल्प से आप लेक्चर अटेंड कर सकते हैं, प्लेग्राउंड में जा सकते हैं, लैब में जा सकते हैं, यू आर ऑथराइज्ड. आपने वहां से मान लीजिए अपने एडमिशन को कैंसिल करा दिया, अब आपको सारी फैसिलिटीज भी रोक दी जाएंगी. पहले यू आर इन अ पोजीशन टू एक्सेस ऑल द फैसिलिटीज बिकॉज यू हैव टेकन द एडमिशन. ड्यू टू सम रीजन आपके फादर की शिफ्टिंग हो गई, आपने वहां से एडमिशन कैंसिल करा दिया. अब आप जब एडमिशन कैंसिल कराएंगे तो आपको एक कैंसिलेशन पेपर दे दिए जाएंगे. तो अगर हम यहां पर लिखते हैं ओबीजे इज इक्वल टू न्यू, तो ये ओबीजे एबीसी क्लास का ऑब्जेक्ट है. ये एबीसी क्लास की किसी भी चीज को एक्सेस कर सकता है. और अगर हमने यहां पर कह दिया ओबीजे इज इक्वल टू नल, दैट मींस योर ऑल द ऑथराइजेशन इज कैंसल्ड. अब ओबीजे कोई भी चीज एबीसी की एक्सेस नहीं कर सकता. क्लियर? दिस इज क्लियर? दैट मींस अब ओबीजे में हमने नल स्टोर कर दिया, मींस ओबीजे इज नॉट इन द पोजीशन टू एक्सेस एनी फंक्शन बिलोंग टू द एबीसी क्लास. आर यू गेटिंग? थ्योरिटिकल ग्राउंड पे समझ में आया आपको? तो हम लोग यहां पर नल का यूज करते हैं. ओबीजे इज जस्ट अ वेरिएबल, ये एक आइडेंटिफायर है. आप इसकी जगह पर के आर एम कुछ भी ले सकते हैं. ठीक उसी तरह से जो आप स्कैनर का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, उस ओबीजे की जगह पर आप एक्स ले सकते हैं, आर ले सकते हैं, टी ले सकते हैं, राम ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं, नो प्रॉब्लम. इट जस्ट अ सिंपल वेरिएबल. हम लोग वो भी लेते हैं क्योंकि ऑब्जेक्ट को पहचानने के लिए, बस किसी भी ऑब्जेक्ट की पावर्स को कैंसिल करने के लिए we store null in that. Clear? This is clear to all of you? Reply?
Should I explain some more? Null का मतलब है now the object is some kind dead. अब ये object alive नहीं है. हमने इसकी सारी powers ले ली. पहले कोई आदमी IAS PCS था, उसके पास बहुत सी facilities थी, वो कुछ भी कर सकता था. अब हमने उससे सारी powers ले ली. Now he can, he is just a simple human being, he cannot do anything. वो कुछ नहीं कर सकता. I am taking some all the powers from a person by the null. Okay, done. Yes, sir. Okay. See. अब देखो, सबसे पहली चीज, हाँ, इसी में अगर हम थोड़ा सा नीचे जाएं, जल्दी से इनको आइडेंटिफाई कर लो. थोड़ा सा काम मेरे साथ भी करते रहोगे तो अच्छा है. प्लीज आइडेंटिफाई. पहले क्वेश्चन पढ़ लो. आइडेंटिफाई द टाइप ऑफ लिटरल्स एंड ऑल्सो डिस्क्राइब व्हाट आर द लिटरल्स. लिटरल्स क्या होते हैं वो तो हम ऊपर डिस्क्राइब कर चुके, बस टाइप बताना है. ये कौन सा लिटरल है? टेल मी प्लीज. कैरेक्टर. सर कैरेक्टर. कैरेक्टर लिटरल. ये कौन सा है? फ्लोटिंग पॉइंट. फ्लोटिंग लिटरल. ये कौन सा है? अर्नव. ओके. ये कौन सा है? स्ट्रिंग. स्ट्रिंग. ये कौन सा है? बूलियन लिटरल. बूलियन. बूलियन. ये कौन सा है? ये कौन सा है? इंटीजर. कैरेक्टर. ओके. समवन इज आस्किंग द क्वेश्चन आई थिंक. सिक्स इज करेक्ट. यस. वेरी गुड. अब अगर हम थोड़ा सा एक लेवल और, एक कॉलेज का असाइनमेंट है उस पर भी अगर हम थोड़ा सा बात कर लें. जस्ट वन मिनट. एक क्वेश्चन हमें सॉल्व करना है. बहुत ध्यान से देखना. गिव. प्लीज टेक अ पेपर एंड कॉपी. गिव द टाइप ऑफ लिटर. हमें बिल्कुल वो डिफरेंस ही खत्म कर देना है कि ऑफलाइन ऑनलाइन. ये सिर्फ सोचने की बात होती है कि ऑफलाइन क्लास करेंगे या ऑनलाइन. ठीक. नंबर वन. 0145. नंबर टू. 110. नंबर थ्री. आराम से पहले कॉपी पे लिख लो. नंबर फोर. नंबर फाइव. एक आप सिर्फ, ज्यादा नहीं, सिर्फ एक दो हम अपनी तरफ से भी जोड़ रहे हैं. आराम से कॉपी पे लिखो. एट नंबर. अभी हम सिर्फ पहले लिख रहे हैं, अभी कोई जल्दी नहीं करेगा. सिक्सटी फाइव. अब देखो, ये शुरू से चलते हैं. क्या लिखेंगे इसके आगे? क्या है ये? ऑक्टल. ये क्या है? इंटीजर. ये तो आईएनटी है. हेक्साडेसिमल. हेक्साडेसिमल.
ये क्या है? बूलियन ये क्या है? ये क्या है? ये क्या है? स्ट्रिंग ये बूलियन क्यों नहीं है? व्हाई डज नॉट बूलियन? डबल कोट्स में ये क्या है? कैर कैर अगेन कैर कैरेक्टर कैरेक्टर ये क्या है? लॉन्ग लॉन्ग किसी भी नंबर के लास्ट में एज अ सफिक्स अगर कैपिटल एल या स्मॉल एल हो तो वो लॉन्ग टाइप का लिटरल कहलाता है. फ्लोट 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 तो अगर ये फ्लोट है तो फिर ये क्या है? डबल. अगर किसी के लास्ट में एफ स्मॉल या कैपिटल दिया हो तो वो नंबर फ्लोट कहलाता है और अगर किसी डेसिमल पार्ट के आगे स्मॉल एफ या कैपिटल एफ ना दिया हो तो वो डबल कहलाता है. वो डबल कहलाता है. ठीक है. ब्रेक ये क्या है? स्ट्रिंग स्ट्रिंग ये क्या है? इसकी थोड़ा सा स्टोरी अलग है. वैसे तो ये कैरेक्टर लिटरल की कैटेगरी में आता ही है, आता है, लेकिन एक चीज और है जो हम आपको लिखवाना चाह रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, थोड़ा सा लिखना पड़ेगा उसको. कुछ ऐसे कैरेक्टर्स होते हैं जो कि स्क्रीन पर डायरेक्टली प्रिंट नहीं हो सकते. देयर आर सम नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर्स विच कैन नॉट प्रिंट डायरेक्टली. लिसन, इसको आप लिख सकते हैं कैरेक्टर कॉन्स्टेंट. कैरेक्टर कॉन्स्टेंट या कैर लिख सकते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं. अब यहां पर देखो, ध्यान से देखो, जावा allows allow you to have certain non-graphic character in character constants which cannot be typed directly from keyboards. Example, tab and we can say that the tab ho gaya, ek backslash n ho gaya and single inverted commas, डबल इन्वर्टेड कॉमास. ठीक है, ये कुछ ऐसे कैरेक्टर्स होते हैं जो के डायरेक्टली स्क्रीन पर प्रिंट नहीं हो सकते. इनको प्रिंट कराने के लिए, फॉर प्रिंटिंग दीज कैरेक्टर वी नीड escape sequence. हमें एस्केप सीक्वेंस की जरूरत पड़ती है. नाउ व्हाट इज एस्केप सीक्वेंस? एस्केप सीक्वेंस इज रिप्रेजेंटेड बाय बैकस्लैश. डोंट वरी, जस्ट वन मिनट, सिर्फ देखो एक चीज बहुत ध्यान से. हमें स्क्रीन पर ये प्रिंट कराना है. आई एम गिविंग ए वेरी स्मॉल टास्क. राम इज प्रोग्रामर और हम चाहते हैं कि डबल इन्वर्टेड कॉमास भी लिख कर आए.
मतलब जब प्रिंट हो तो राम इज अ प्रोग्रामर से पहले और राम इज अ प्रोग्रामर के बाद डबल इन्वर्टेड कॉमास भी आने चाहिए। हम ये प्रिंट करना चाहते हैं स्क्रीन पे। आई हैव गिवन अ वेरी स्मॉल टास्क, देन यू विल अंडरस्टैंड व्हाट आर द स्केप सीक्वेंस एंड व्हाट इज द नीड ऑफ स्केप सीक्वेंस। आई हैव गिवन अ वेरी स्मॉल टास्क, थोड़ा थोड़ा गलत है, अर्नो ने ट्राई बहुत अच्छी करी है, वेरी गुड। तो अब बहुत अच्छा ट्राई करा, वेरी नाइस। अब देखो थोड़ा सा गलत है, गुड। अब देखो यहां पर अगर हम ऐसे लिखते हैं, राम इज अ प्रोग्रामर, तो राम इज अ प्रोग्रामर तो आ जाएगा, बट डबल इन्वर्टेड कॉमास स्टार्टिंग और लास्ट में नहीं आएंगे। आई एम वेरी मच श्योर अबाउट इट, ओके, नो प्रॉब्लम। हम लगा के देखते हैं, शायद आ जाएं ऐसे। ये ठीक है। अब अगर हम इसे कंपाइल करेंगे इट विल शो एरर, क्योंकि ऐसे आप दो बार डबल इन्वर्टेड कॉमास नहीं लगा सकते। एक्चुअली एक्चुअली ये जो डबल इन्वर्टेड कॉमास है, दिस इज नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर, जिसके बारे में अभी हमने आपको बताया था कि दिस इज नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर। और नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर वो होते हैं जो डायरेक्टली स्क्रीन पर और कॉमन अल्फाबेट्स की तरह प्रिंट नहीं होते। तो फॉर प्रिंटिंग दीस नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर वी नीड एस्केप सीक्वेंस। हमें एस्केप सीक्वेंस की जरूरत पड़ती है। वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट वी आर डिस्कसिंग एक्चुअली, प्लीज कॉपरेट विथ मी। इसको मैंने कमेंट कर दिया। अब एस्केप सीक्वेंस की मदद से, अब एस्केप सीक्वेंस कैसे लगेगा, रुक जाओ एक मिनट, थोड़ा सा गैप मेंटेन कर लेते हैं। हमें डबल इन्वर्टेड कॉमास लाना है, तो पहले हम एक एस्केप सीक्वेंस यूज करेंगे, उसके ऊपर लिखेंगे डबल इन्वर्टेड कॉमा, फिर यहां पर भी हमको एक डबल इन्वर्टेड कॉमा क्लोजिंग चाहिए है, तो पहले हम बैकस्लैश यूज करेंगे और उसके ऊपर लिखेंगे डबल इन्वर्टेड कॉमा, अंडरस्टैंड। अब राम से पहले और प्रोग्रामर के बाद एक डबल इन्वर्टेड कॉमा आएगा, एक डबल इन्वर्टेड कॉमा आएगा। Do you understand? Yes, sir. अगर हम यहां पर एक backslash n दे दें तो क्या होगा? Sir, space हो जाएगी, एक line shift हो जाएगी. To next line. Yes, backslash n. बेसिकली backslash n इज यूज टू चेंज द लाइन। ये backslash जो है वो स्केप सीक्वेंस है, और इस स्केप सीक्वेंस के साथ अगर हम n लिख दें तो इसका मतलब है कि राम इज अ एक लाइन में आएगा और प्रोग्रामर विल बी शिफ्टेड इन द नेक्स्ट लाइन। जस्ट लाइक दैट। Do you understand? So backslash n is basically used to change the line. It is a character constant and it is used along with the escape sequence. आपके पास एक सबसे important backup ये है कि ये पूरा lecture, this complete lecture I am going to upload, और आप उसे एक बार और strong कर सकते हैं। Third slot में हम नहीं जाएंगे, otherwise काफी ज़्यादा lengthy हो जाएगा। ठीक है, तो हम इसी slot में रहेंगे। हमारे पास अभी 10 मिनट है। अच्छा, अब देखो एक चीज और, ये सब तो चीजें मैंने डिस्कस कर ली। अच्छा, अब अगर मान लो ऐसी कोई एक्सप्रेशन दी हुई है, इस तरह की एक्सप्रेशंस, जस्ट अ मोमेंट प्लीज, ये इसको ले लेते हैं, जस्ट कॉपिंग, बस वन मिनट प्लीज।
अगर ये क्लियर हो गया ये एक्सप्रेशन, इस एक्सप्रेशन में ये आंसर है हमारा, हम बताएंगे व्हेन मल्टीपल ऑपरेटर कम्स टुगेदर इन एनी एक्सप्रेशन व्हेन व्हिच ऑपरेटर विल बी evaluated first. अगर कई ऑपरेटर मल्टीप्लीकेशन साइन सर, हाँ कौन बोला मल्टीप्लीकेशन साइन, कौन बोला, व्हाट्स योर नेम, हु इज रिप्लाइंग, तो कौन सा ऑपरेटर पहले इवेल्युएट होगा, डू यू हैव एनी आइडिया, Do you have any idea? एक चीज सुनी है तुमने, एक चीज सुनी है सर, डिवीजन, वार्ड मास सुना है, यस सर डिवीजन, लेकिन लेकिन जावा का अपना अलग वार्ड मास है, जावा के हिसाब से पांच ऑपरेटर होते हैं मैथमेटिकल, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हम डिस्कस कर रहे हैं, अगर ये आपने फॉलो नहीं किया देन यू विल एब्सोल्युटली आंसर विल बी रॉन्ग, तो फाइव ऑपरेटर्स होते हैं स्लैश मॉडुलस मल्टीप्लीकेशन प्लस एंड माइनस, हाउ मेनी ऑपरेटर्स आर देयर, टोटल फाइव ऑपरेटर हैं, अगर हम मैथमेटिकल ऑपरेटर की बात करें तो अब इनकी प्रेसिडेंस की बात भी कर लें, प्रेसिडेंस का मतलब होता है कि कौन से ऑपरेटर की प्रेसिडेंस हाई होगी, तो स्लैश वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट एंड एस्ट्रिक having the same precedence इन तीनों ऑपरेटर की precedence सेम होती है, अब अगर हम बात करें प्लस और माइनस, having the same precedence, okay, slash modulus और asterisk इन तीनों की प्रेसिडेंस सेम है और प्लस और माइनस की आपस में सेम है, लेकिन प्लस और माइनस की इनके कंपैरिजन में कम रहती है, मतलब प्लस की जो प्रेसिडेंस है और माइनस की प्रेसिडेंस है वो स्लैश मॉडुलस और ऑपरेटर से कम है, लेकिन आपस में इन दोनों की बराबर है, आपस में इन दोनों की बराबर है, मतलब हम आप आपस में फ्रेंड हैं लेकिन हम दोनों के ऊपर टीचर हैं, यो समझ लीजिए, बट अगर हम आपस की बात करें तो वी आर इन सेम कैटेगरी, तो अब यहां पर अगर स्लैश और एस्ट्रिक और मॉडुलस इन तीनों की प्रेसिडेंस सेम है तो कौन से ऑपरेटर को पहले प्रेफरेंस दी जाए, कौन से ऑपरेटर को पहले प्रेसिडेंस दी जाए, तो उसके लिए एक कॉन्सेप्ट आया जिसका नाम है ऑपरेटर, जिसका नाम है What I am trying to write, operator associativity. Operator associativity का मतलब है means if multiple operator are coming, if the multiple operator of same precedence are coming together, एक साथ आ गए हैं, then we will check from left to right whatever operator is coming first will be evaluated first. I don't have any problem. Agar kisi ko koi problem please ask. Agar सेम प्रेसिडेंस के ऑपरेटर एक साथ आ गए हैं तो हम लेफ्ट हैंड साइड से देखेंगे जो ऑपरेटर हमको पहले मिल रहा है हम उसको पहले प्रेफरेंस देंगे. डू यू अंडरस्टैंड? अब देखो यहां आ जाओ, इस एक्सप्रेशन में आ जाओ, एक मिनट के लिए थोड़ा गैप बना लेते हैं. अब अगर हम लेफ्ट हैंड साइड से चलें, जस्ट अ मोमेंट, लेट मी टेक अ पेन. अगर हम लेफ्ट हैंड साइड से चलें तो विच ऑपरेटर इज कमिंग फर्स्ट? Slash is coming first. Evaluate. Slash. Slash.
डिवाइड इज कमिंग फर्स्ट. यस सर. है ना. यस सर. हम यस सर 400 को 16 से डिवाइड करें. 32. गुड. तुम्हारे कहने पे लिख देते हैं, अब तुम समझना. नो सर 25. अरे नहीं हो गया यार. मल्टीप्लाइड बाय 2. हमें एक बार में एक ही सॉल्व करना है क्योंकि क्वेश्चन दो नंबर का है और कहा भी गया है कि आप एक बार में एक ही सॉल्व करें, तो कोई दिक्कत नहीं है. जस्ट अ मोमेंट. अब कौन सा ऑपरेटर सॉल्व होगा? मल्टीप्लीकेशन. अब मल्टीप्लीकेशन तो 50 प्लस 106, ये मॉडुलस है 10 प्लस 4 × 6. आर्बिटरी मूव नहीं करना है कि कोई भी ऑपरेटर जो हमको दिख जा रहा है हम उसको अप्लाई कर दें. अब कौन सा ऑपरेटर होगा? कौन सा होगा ऑपरेटर? प्लस हो सकता है? नो सर मॉडुलस नहीं हो सकता क्योंकि मॉडुलस ऑपरेटर प्रेजेंट है और मॉडुलस की प्रेसिडेंस जो होती है, मॉडुलस की प्रेसिडेंस प्लस से ज्यादा होती है. तो 106 मॉडुलस 10, तो 10 × 100 आंसर कितना आएगा? 6. वेट 50 मॉडुलस का मतलब होता है रिमाइंडर. तो 106 से डिवाइड करेंगे तो 10 × 100 6 आए. अब कौन सा ऑपरेटर सॉल्व होगा? मल्टीप्लिकेशन. ये वाला पार्ट. तो 50 प्लस 6 प्लस 24. 24 प्लस 6 30. 30 प्लस 50 80. कैन यू प्लीज कंफर्म दिस आंसर? ये क्वेश्चन आपको ऐसे सर सॉल्व करना है. यू हैव टू सॉल्व इन दिस मैनर. गुड. वेरी गुड. मॉडुलस का मतलब होता नाउ आई जस्ट वॉन्ट टू स्टॉप द सेशन और आई विल सेंड द प्रैक्टिस शीट्स टू ऑल ऑफ यू आई हैव क्रिएटेड. उनको आपको सॉल्व करना है और नेक्स्ट सेशन में हम इसी लेक्चर को आगे कंटिन्यू करेंगे. ठीक है. सो अभी आज के लिए इतना सफिशिएंट है. जो कुछ हमने आज पढ़ा है जस्ट राइट डाउन ऑन द कॉपी. जस्ट आई वॉन्ट टू गिव मेरी एनर्जी से आप इंस्पायर होइए. कंटिन्यूसली आई एम टेकिंग क्लास फ्रॉम 10 o'clock. 10. ठीक है. अब देखिए यहां पर आई एम जस्ट स्टॉपिंग.